वेलकम, नमस्ते। आज बात करते हैं छींक के बारे में। छींक यानी स्नीजिंग यानी आचू। तो ऐसे होता है ना कि कोई नया काम शुरू कर रहा होता है, कोई जा रहा होता है कहीं पे और कोई दूसरा इंसान कोई छींक देता है तो बोलते हैं अरे तूने काम खराब कर दिया, अब तो ये काम बेकार हो जाएगा, अब आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये कैसे शुरू हुआ? ये शुरू हुआ उन दिनों से जब गाड़ियाँ नहीं होती थी और सारे रास्ते पैदल तय करे जाते थे। और उस टाइम पे दिन का टाइम यूज़ करा जाता था अपने सफ़र के लिए। तो अगर कोई इंसान छींक देता था तो उसकी तबीयत पे ध्यान दिया जाता था कि अगर वो छींक रहा है तो उसे सर्दी, नज़ला, बुखार ऐसा कुछ हो सकता है। तो वो टाइम यूज़ करा जाता था उसको आराम देने के लिए, जिससे वो रिकवर करे और वो जर्नी फिर से शुरू करी जा सके। तो वो काम रोका जाता था इसलिए नहीं कि वो काम ख़राब हो जाएगा, इसलिए कि जिस इंसान को छींक आई है उसको आराम मिल सके और फिर हम अच्छी तबीयत के साथ फिर से वो रास्ता शुरू कर सके, वो सफ़र शुरू कर सके। है ना, कितनी अचरज की बात। और कैसे देखते हैं हम आज उसे।